जो चोर गाड़ियों को चोरी करके ले जा रहे हैं, आज उनकी गाड़ियों का पापड़ बनेगा। चलो आओ देखते हैं कि पहचान पाता हूं या नहीं। मुझे तो यही वाली गाड़ी लग रही है। इससे देखने से पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी परीक्षा में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, लेकिन मेरा भी एक काम करना होगा तुम्हें। इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे दोस्तों को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ। सच में यही गाड़ी थी, इसका पापड़ भी बन गया।